Hello guys, welcome to the local podcast Guwahati. Since you all guys know that I mean bahut din apra ek video shoot karana hai because of a lot of reasons and a lot of stuff that we are busy with, I mean bahut din video shoot korba parana hai. Etia 21 days we are going to sit at home and we are all self social distancing qua self quarantining qua, so we are doing that. So we all have a lot of time, although we are doing our usual chores. I mean নিজৰ গতানুগতিক কাম কৰি আছোঁ ঘৰত, অফিচৰ কাম বহুতে, আমাৰ বহুত ফ্ৰেণ্ডছ আছে যোনে ৱৰ্ক ফ্ৰম হোম কৰি আছে, দেৰ আৰ আদাৰ পিপল যোনে বাহিৰত গৈ কাম কৰি আছে, লাইক দ্য পুলিচ, হস্পিটেলৰ মানুহখিনি, গ্ৰ'চাৰী ষ্ট'ৰ্ছ, মেডিচিন ষ্ট'ৰ্ছ, সেইখিনি মানুহে বাহিৰত গৈ অলৰেডি কাম কৰি আছে, এণ্ড দেৰ আৰ পিপল যোনে ঘৰৰ পৰা ওলাই গৈ কাম কৰিব পৰা নাই আৰু সিহঁতৰ ঘৰতো কাম কৰিবলৈ অপশ্যন নাই. চ' বিভিন্ন ধৰণৰ মানুহে বিভিন্ন ধৰণৰ চিটুৱেশ্যন আছে. চ' এনি হাও উই আৰ ইন এ চিটুৱেশ্যন য'ত এতিয়া আমাৰ তাতে সময় আছে. চ' মই ভাবিলোঁ এইখিনি সময় এনেই ৱেষ্ট কৰাতকৈ ৱাই নট ষ্টাৰ্ট দ্য চেনেল ৱান্স এগেইন. এণ্ড চ' ইয়াম দিছ ইজ মাই ছেটআপ এণ্ড দিছ ইজ দ্য টাইম অফ কৰোণা ভাইৰাছ, COVID-19 এজ উই অল ন' এণ্ড অবভিয়াছলি সেইটোৱে আমাৰ টপিক অফ ডিছকাশ্যন হ'ব. চ' আই ৱাজ থিংকিং কি আই হেভ ফ্ৰেণ্ডছ যোনে মুম্বাইত বহি আছে, আই হেভ ফ্ৰেণ্ডছ হু আৰ দেয়াৰ ইন দিল্লী, আই হেভ ফ্ৰেণ্ডছ হু আৰ দেয়াৰ ইন কানাডা অৰ ইউ এছ, এণ্ড অলছো মাই ফ্ৰেণ্ডছ হু আৰ ইন দ্য ডিফাৰেণ্ট পাৰ্টছ অফ আছাম যোনে বহি আছে, এণ্ড দে আৰ অল এক্সপিৰিয়েঞ্চিং দ্য চেম থিং, দ্য এণ্টায়াৰ ৱৰ্ল্ড ইজ এক্সপিৰিয়েঞ্চিং দ্য চেম থিং এট দ্য চেম টাইম. চ' আই ৱাজ থিংকিং কি মই এটা ছিৰিজ কৰিম য'ত ৱেন ৱেৰ আই টক টু অল মাই ফ্ৰেণ্ডছ চিটিং ইন ডিফাৰেণ্ট পাৰ্টছ অফ দি ৱৰ্ল্ড অৰ দ্য ষ্টেট অৰ উইদিন দ্য কাণ্ট্ৰি, এণ্ড সিহঁতৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ জানো কেনেকুৱা হৈছে কি হৈছে. চ' টুডে আই হেভ আ ফ্ৰেণ্ড অফ মাইণ্ড হু ইজ ফ্ৰম তিনিচুকীয়া, এণ্ড আমি আজি তাৰ লগত কানেক্ট কৰিম এণ্ড হি উইল টেল আছ হাউ হি ইজ এক্সপিৰিয়েঞ্চিং হিজ 21 days কোৱাৰেণ্টাইন অফ লাইক ডে ওৱান অফ 21 days কোৱাৰেণ্টাইন কোৱাৰেণ্টাইন আই ডোণ্ট নো. So anyway, so I will talk to him, so he will share his experience. So as you know, मैंने तुम्हें पहले बताया कि हम अपना मेरा जो चैनल है, नॉट जस्ट मेरा, मेरा और मेरे दोस्तों का द लोकल गुवाहाटी पॉडकास्ट, उसके लिए हम ये पॉडकास्ट शूट कर रहे हैं क्योंकि सब कोई घर में बैठे हुए हैं, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर रहे हैं, सेल्फ क्वारंटीन कर रहे हैं, एंड प्लस अब सरकारी टर्म आ गया है 21 days लॉकडाउन. सो सिंस हम सब कोई घर में बैठे हैं, मैंने सोचा लेट्स डू दिस वीडियो एंड लेट्स नो कि तुम क्या कर रहे हो, तुम कैसे सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे हो, तुम कैसे सेल्फ क्वारंटीन कर रहे हो. एंड अभी तो और चलो 21 days लॉकडाउन आज से शुरू है, बट देन अगेन आई थिंक तुम्हारा तो पहले ही शुरू हो गया था बिकॉज यू ट्रैवल्ड एंड ऑल, उसके बारे में हम बात करेंगे. सो पहले व्हाई डोंट यू टेल मी व्हाट्स योर नेम ताकि माय ऑडियंस नोज कि कौन हो, आप कहाँ से हो. ओके, तिनसुकिया आसाम. गली का एड्रेस बता दो, क्या क्या पहाड़ था, कोला कोला वो मैं भूल गई, नालापाड़ा, नालापाड़ा पर्वतिया, यस पर्वतिया, ओके इट्स पर्वतिया, ओके. एनीवे सो क्या लाइक क्या कर क्या रहे हो तुम घर में बैठे बैठे, पहले ये बताओ. गेम खेल रहा हूँ, वीडियो देख रहा हूँ, मूवी देख रहा हूँ. क्या गेम खेल रहे हो? पबजी. पबजी खेल रहे हो? किसके साथ पबजी खेल रहे हो? पबजी ज्यादा नहीं खेलता, थोड़ी देर खेलता क्योंकि ज्यादा टाइम में कंसंट्रेट नहीं कर पाता. क्या होता है पबजी खेलते साथ में कोई इंसान आता है, हम ड्रॉप बुलाते हैं और तुम मर जाते हो, और तुम्हें बचाने के चक्कर में मैं मर जाती हूँ, है ना. ओके, जो भी है, कौन सा नेटवर्क यूज करते हैं, जियो, एयरटेल? जियो यार, जियो. ओके, एयरटेल इसमें जियो भी और एयरटेल. ओके, सो एनीवे तुम रिसेंटली दिल्ली गए थे, राइट? इफ आई एम नॉट इनकरेक्ट. सो क्यों गए थे दिल्ली, काम से, घूमने? Actually, I was in Kolkata. Okay. Kolkata se main Delhi gaya tha kuch kaam. Okay. Fir kya kya Delhi mein? Ghume? Delhi mein ghume 4-5 din tak.
3-4-5 दिन तक घूमा मैं, फिर ऑल ऑफ अ सडन मोदी जी का एक इंटरव्यू आया रात को, घर वालों का फोन आया कि भाई तू कहाँ भी है, घर पे आ जा। लाइक अच्छा वो पहला वाला जो नोटिस मतलब वो जो पहला वाला एड्रेस किया था नेशन को 17 को शायद ना 17 वाला सो तो जैसे बहुत सारे लोग हैं जो बता रहे हैं कि दिल्ली से लोग मतलब अलग अलग जगह से लोग आ रहे हैं और एयरपोर्ट में जैसे लेट्स कनिका कपूर का इंसिडेंट सुना है कि वो एयरपोर्ट से भाग के आ गई, उसने अपना स्क्रीनिंग नहीं करवाया प्रॉपरली ये सब। अच्छा उस वो तो चलो सेलिब्रिटी है देर उनका इट कुड बी पॉसिबल कि उनके पास ऑप्शंस है कि स्क्रीनिंग ना करवा के लाइन में आगे चले जाए, बट देन अगेन नॉर्मल लोग भी बोल रहे हैं, जैसे कुछ कुछ लोग बोल रहे हैं कि मैंने सुना है स्क्रीनिंग बहुत अच्छा है, कुछ कुछ लोग बोल रहे हैं एकदम नॉर्मल स्क्रीनिंग है, बेकार स्क्रीनिंग है, कोई अच्छे से कर ही नहीं रहा है। सो तुम्हारे साथ क्या हुआ, लाइक उन्होंने स्क्रीनिंग किया नहीं किया, कैसा था सीन? मैं दिल्ली में कोलकाता में मुझे मिला एयरपोर्ट पे लाइक फिर दिल्ली में भी मिला मुझे फिर कोलकाता के बाद में वापस डिब्रू गया ओके तो देन मेरे को डिब्रूगढ़ में आफ्टर व्हेन आई लैंडेड इन डिब्रूगढ़ तो डिब्रूगढ़ में मेरे से एड्रेस फोन नंबर फ्रॉम वेयर यू आर कमिंग ईच एंड एवरी डिटेल्स में से ले गए। लेकिन लाइक उन्होंने स्क्रीनिंग डिटेल्स डिटेल्स तो लिया ठीक है, बट लाइक स्क्रीनिंग प्रोसेस में क्या किया उन्होंने, लाइक थर्मल चेक किया क्या किया, लाइक क्या चीजें की? बस कुछ मशीन था उनके पास, मैं कह सकता हूं थर्मोमीटर था आई गेस। उन्होंने यहां पे वो किया थर्मल चेक ओके जाने दिया हम सब लोगों को, लाइक काफी लंबा क्यू था, किसी को भी इतना चेक करे जाने नहीं दिया बिना चेक, सो वो पॉसिबल नहीं है ना बिना चेक करे निकल सकते हो? नहीं नहीं विदाउट चेकिंग का तो कोई सीन ही नहीं निकलने, नो वे, चाहे कितना भी लंबा लाइन हो कितना भी लंबा क्यू में खड़ा ही रहना पड़ेगा। ओके फिर उसके बाद? उसके बाद बोला गया हमें कि 14 डेज तक घर पे रहना, इधर उधर जाना करना मत। उसके बाद तो फिर जनता कर्फ्यू हो गया था आई गेस। हाँ उसके बाद फिर उधर करते करते लाइक अब तो 21 डेज तक तो लॉकडाउन ही होके रहना पूरा। ओके सो क्या करना है, घर पे आया मैं तो घर पे भी थोड़ा बिहेवियर घर वालों का थोड़ा अलग था, लाइक घर पे आया तो घर पे छोटे बच्चे भी मेरे दीदी आई भी है। ओके तो घर पर बैग उसको डेटो से साफ किया गया, मुझे वॉशरूम जाके मैंने पहले नहाया मैं, उसके बाद ही लाइक घर में लिया या फिर कुछ किया, सबसे पहले जाके बाथरूम में शावर लिया। ओके सही है। और जो तुम उस दिन बता रहे थे ना एक फोन कॉल के बारे में, उसके बारे में लाइक मेरे को बोला गया था, हाँ मेरे को बोला था लाइक आई थिंक वाज इट कि जनता कर्फ्यू के बाद वाले दिन शायद मैं बाहर गया था कुछ काम सीखने के लिए, घर पे कोई था नहीं, कोई नहीं था घर पे, कोई नहीं था, इंटेंशन था नहीं वैसे जाने का बट मुझे जाना पड़ा, घर पे कोई नहीं था। हाँ ये तो जनता कर्फ्यू से पहले की बात है, तो मैं दीदी को भेज सकता नहीं हूँ मैं तो चलो था यार दाई करती, मेरे को अच्छे से याद नहीं है जनता कर्फ्यू का बाद वाले का दिन का बात शायद। तो फिर मैं बाहर गया तो मेरे को इवनिंग टाइम में एक लाइक सर्कल ऑफिस से बोल रहे थे तो क्या आप घर से बाहर निकल रहे हो, मैंने बोला नहीं, आपका कोई ट्रेवल हिस्ट्री है, मैंने बोला हाँ दिल्ली से मैं रिटर्न आया हूँ कुछ दिन पहले, डेट वगैरह बताया तो उन्होंने बोला कि हमको इन्फॉर्मेशन मिला है कि आप ट्रेवल कर रहे हो इधर उधर तीन सौ क्या है, तो मैंने बोला ना मैं घर पे ही हूँ मास्क वगैरह लगा के बैठा हुआ हूँ। तो उन्होंने मुझे यही सजेस्ट किया कि आप घर से मत निकलो, घर पे ही रहो और अपने आप को एक रूम पे बंद करके रखो, किसी से इतना फिजिकल टच में मत रहो, इतना बोला गया। और ये एक्सपीरियंस मेरे फ्रेंड एक आया दो दिन बाद में, लाइक मेरे से दो दिन बाद में आया, तो आज उसके घर पे लोग आए हुए थे उसको चेक करने, चेक किया उसके घर के बाहर एक छोटा सा बोर्ड लगा दिया, हाँ चेक
चेकअप के लिए उसके घर पे आए थे और एक उसके घर के बाहर एक छोटा सा बोर्ड लगा गया निशान लगता और नाम वगैरह सब उन्होंने मेंशन कर दिया। वो कहीं कहाँ से आया था? मेरे घर पे भी आए थे बट मैं एट द टाइम सो रहा था और मैं जो पड़ोसी है उनको पता नहीं था कि मैं दिल्ली से आया हूँ। कई बात है आफ्टरनून वो लेडीज आई हुई थी दो तीन। तो तुम्हें पर्सनली चेक नहीं किया उन्होंने? मैं ख्याल से वो कोई हॉस्पिटल होगा कोई मेरे को एक्चुअली याद नहीं बट मेरे को लाइक ब्लू एंड वाइट साड़ी में थी नर्स वगैरह होंगी पूछ रहे थे। मैं साड़ी का कलर तुम्हें बहुत पता है मैं सो याद है ऐसे था मेरे को पता है तो वो चले गए। ओके मैं बच गया नहीं तो मेरा हाथ बहुत बेकार है एकदम। तुम पिक्सेलेटेड ऐसे नहीं होता है अजीब सा फिल्टर ऐसे लग रहा है कि कोई फिल्टर लगा दिया है पिक्सेलेटेड और उस फिल्टर में तुम आ रहे हो। सो एनीवे सो ओके दैट वाज योर एक्सपीरियंस ओवरऑल दिल्ली से आने का एंड बिसाइड्स दैट क्या बोलते हैं क्या प्लानिंग है क्या प्रिपरेशन है कैसे? आज तो डे वन है और 20 दिन है एंड मैंने तो ये भी सुना है कि ऑन एंड ऑफ ये कर्फ्यू जो है कम से कम नेक्स्ट 3 महीने तक चलेगा। ठीक है उसका तो पता नहीं है कितना हद तक वो सही है या गलत है बट जो भी है 21 दिन तो है फॉर श्योर। नाउ प्रिपरेशन कैसे है घर में क्या सामान वामान और लाइक वहाँ पे लोग कैसे मतलब जैसे लोग मान रहे हैं नहीं मान रहे क्या चल रहा है? मान तो रहे हैं लाइक बट क्या है उस मेरा एक्सपीरियंस तो एक दिन का ही बता पाऊंगा लाइक अब तक तो कोई निकला नहीं था घर पर। जब शाम 5 बजे का बात आएगा तो वो थाली वाली वाला कोई सीन था ना हाँ जनता कर्फ्यू थाली बजाओ बजाया तुमने तब तो लोग पूरा एकदम रैली वाली कर रहे। तुमने बजाया कि नहीं बजाया? मैंने भी बजाई बजाया थाली नहीं बजाया थाली बजाया लाइक ऐसे। ओके अरे तुम्हें तुमने अच्छा सुनो एक बात बताओ तुम्हें पता है कि नहीं है क्यों बजाया मतलब मोदी जी ने क्यों बोला था कि उसको क्यों बजाना है? कुछ पता है लाइक कुछ वाइब्रेशन निकलता है उससे और फिर कुछ कम ऑन अच्छे से मेरे को नहीं पता शिट। तुम ये मत बोलो तुमने ये सोच के बजाया है डोंट टेल मी दैट तुमने ये सोच मैं यही बोलने वाली थी कि लोगों के बीच में मतलब लाइक इंडियंस के बीच में ये है कि थाली बजाओगे तो वाइब्रेशन होगा और वाइब्रेशन से जर्म्स मर जाते हैं। ऐसा नहीं होता ऐसे वायरस नहीं मरता है ऐसे अगर वायरस मरता ना कभी भी इटली अभी तक ताली बजा बजा के पागल हो जाता ऐसा नहीं है। सो इट्स मेनली टू अप्रिशिएट द पीपल हु आर वर्किंग आउटसाइड। कहीं पढ़ा था तो तुम ये सब कहा यूनिवर्सिटी ऑफ व्हाट्सएप में पढ़ते हो क्या? या सो बट एनी वे सो इट इज सो लाइक देर आर पीपल जो ये सोचते हैं कि इट इज लाइक वाइब्रेशन से जर्म्स वायरस मर जाएगा ऐसा कुछ नहीं है। दिस वॉज मोस्टली टू अप्रिशिएट दिस इज द पर्पज ऑफ दिस थाली बजाना था कि आप जो हेल्थ वर्कर्स हैं डॉक्टर्स नर्सेस फार्मासिस्ट एंड केमिस्ट सारे जो हेल्थ वर्कर्स है पुलिस ऑफिशल्स है वो लोग तो घर में नहीं बैठ सकते ना उनको तो काम करना ही होगा उन हमें देखने के लिए उनको काम करना होगा। सो उनको अप्रिशिएट करने के लिए उनको थैंक यू बोलने के लिए उनको धन्यवाद बोलने के लिए ये किया गया था बिकॉज ये इटली ने खुद ही अपने आप ही किया था। अरे अजीब अजीब वीडियोस अरे जैसे ही खत्म हुआ लाइक 5-15 हो गया मेरे पास वीडियोस आने लग गए देखो मेरे घर के बाहर ये हो रहा है मेरे घर के बाहर हो रहा है मैंने भी रिकॉर्ड किया है मैंने भी भेजा है
फिर अजीब अजीब मीम्स निकलने लग गए. एक देखा है जिसमें गैस का सिलेंडर बालकनी में लेके वो बजा रही है, और एक मीम है जिसमें वो थाली का बीच में छेद हो गया है कि इतना बजाया. और एक सबसे इंटरेस्टिंग मीम ये था मोदी जी का, हाँ एक ये था ना, मोदी जी का ट्विटर अकाउंट है उसमें मोदी जी ने बोल रहा है अरे मित्रों 5 मिनट बाद रुकना भी था. वो वाला मीम मेरे को बहुत पसंद आया. सो हाँ, सो एनीवे, तो उसके बाद फिर क्या हुआ, बजाया ताली बजाया थाली बजाया, फिर क्या क्या अच्छा लगा, बच्चों को अच्छा लगा, मेरे को तो अच्छा लगा नहीं लगा, बच्चों को ज्यादा अच्छा लगा. बच्चों को अच्छा, तुम्हारे घर में तो फिलहाल बहुत सारे बच्चे हैं ना, कितने बच्चे, कौन कौन, 3-4-5 राइट? मेरे बच्चे नहीं है मेरे बच्चे नहीं, हाँ मतलब आप मामा जी हो मुझे पता है. तो घर में इतने सारे बच्चे हैं, इतने सारे लोग हैं, और सब लॉकडाउन में एक साथ हैं, माहौल कैसा है, क्या करते हो यूजुअली, बच्चे लोग क्या कर रहे हो, उनको क्या लगता है ये लॉकडाउन क्यों हुआ है, उनको पता है क्यों हुआ है, क्या हुआ है? बच्चों को पता ही नहीं है. ओके, तो उनको स्कूल वगैरह तो छुट्टी मिली है, तो वो लोग क्या सोच रहे हैं कि क्यों छुट्टी मिली है? जो एक है वो 6 years का है, उसको पता है कि एक और छुट्टी मिली है. रुद्रा या उसको प्लानिंग, उसका प्लानिंग भी था आने का. और बाकी लोगों को, बच्चों जो है, दो, एक तो 6 months का उसको कुछ आइडिया, और जो 2 years की है यति, तीन और यति. सी मुझे सबका नाम पता है. सामान लेने गई बिफोर द लॉकडाउन, सेम प्राइस है. अब तो ऐसा हो रहा है कि उनको लगा कि कल का ही परसों का ही दिन बचा हुआ था, तो जितना सामान था, सब्जी था वगैरह था, बेचना है तो कुछ भी भाव बोल रहे थे. ठीक है, मतलब कुछ भी, मतलब काफी हाई हो चुका है. हाँ कुछ काफी, मतलब वही ना, सब्जियों का भी प्राइस काफी हाई हो चुका है, तो वही बात है. लेकिन सरकार ने ये नहीं बोला है कि सब्जी वगैरह बंद कर दो. सो पैनिक बाय करने की एक तो जरूरत नहीं है आई गेस, और सब्जी वालों को, ग्रोसरी वालों को भी उल्टा सीधा प्राइस बोल के या बंद करके, आई मीन एनीवे, खैर जो भी है देखते हैं. आई मीन आज तो पहला दिन है. वही बात है, रूमर्स क्या क्या रूमर्स सुना है तुमने, लोग भी है काफी, सब तो टाउन में नहीं रहते, रिमोट एरियाज में भी रहते, तो उनको प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा. तो मेरे ख्याल से वो लोग ये अपना जो भी उन लोगों का रिक्वायरमेंट है, मेरे ख्याल से वो लोग टाइम से पहले वो लोग लेके चल रहे हैं शायद, वैसा कुछ हो सकता है, या फिर बोल नहीं पाऊँ. मेरे को सुनने में एक दो लोगों से पूछा लाइक कि आप लोग तो सब कुछ तो खुला ही होगा, लाइक मेडिसिन खुला ही होगा, और मेडिसिन शॉप्स खुले होंगे, ग्रोसरी शॉप खुले होंगे, आपको पेट्रोल पम्प भी खुला ही मिलेगा. तो बोले कि जैसे पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन बंद करके रखा है राइट, ये जो सब्जी वाले है वो लोग होता नहीं है कि गुवाहाटी में कोई ऐसा हार्डली है कि कोई गुवाहाटी का बंदा ही बेच रहा है, वो आस पड़ोस के गांव से आते हैं राइट, फ्रेश सब्जी लेके हर दिन. अब अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट है नहीं, अभी अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट है नहीं तो बंदा ट्रैवल कैसे करेगा राइट. वो भी पॉइंट है कि हमें सामान दिलवाने के लिए उनको भी तो कोई ऑप्शन होना चाहिए ना, वो सब्जी वालों को भी आने के लिए ट्रांसपोर्टेशन चाहिए. तो लाइक हम ऐसे, कल मैं पापा के साथ बात कर रही थी तो उन्होंने बोला है कि ऐसे बोल देने से तो हर कोई चीज़ नहीं हो जाता है आसानी से, बिकॉज आप बिना सोशल कांटेक्ट के तो रह नहीं सकते. अब सोसाइटी इतनी कॉम्प्लेक्स हो गई है कि कुछ ना कुछ तो ज़रूरत होता ही है, लेकिन
ये भी समझ आता है कि ये लॉकडाउन बहुत ज़रूरी है, एसेंशियल है, वरना इसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता. तो लाइक सो क्या कर सकते हैं, लाइक देयर शुड बी सम वे, राइट? सो देयर इज़ वन थिंग, हम बात कर रहे थे कि सिंस जनरल पब्लिक बाहर नहीं आ सकते, दिस इज़ द टाइम व्हेन वी कैन यूज़ आवर पैरामिलिट्री फोर्स वगैरह, उनको फैसिलिटेट करने की, उनको मोबिलाइज करना पड़ेगा, उनको ये फैसिलिटेट करना पड़ेगा कि लोगों को सामान, लोगों तक सामान पहुंचाया जाए. सो लाइक देयर इज व्हाट समथिंग, मेरा कहना ये है, लाइक मैं बोलना चाहूंगा, अब किसके घर में क्या जरूरत, जैसे मेरे घर में बच्चे हैं, अभी मैं हूं, अब मेरे घर में क्या जरूरी है, अब मैं कैसे उनको बता पाऊंगा? वो तो हाँ नहीं बता पाओगे, लेकिन जो बेसिक कम्युनिटीज होती है, मे बी लाइक जस्ट एन आइडिया, ठीक है, जस्ट एन आइडिया हो सकता है कि मान लो ये एरिया है मेरा, आई स्टे इन 6 miles, सो 6 mile एरिया में जो मेन सेंटर पॉइंट है वहाँ पे आप एक मूवेबल शॉप बना दो, लाइक ग्रोसरी सप्लाईज, एसेंशियल घर के सामान. एंड क्योंकि इट्स नॉट पॉसिबल फॉर द विलेजर्स कि आप सारे गोडाउन में सब्जी भी सड़ जाएंगे, राइट? उनको लेके आओ, आप एक होता ना कि कम्युनिटी वाइज, मान लो 300 क्या में प्रॉब्ली तुम्हारा कोई कॉलेज चौक वगैरह कोई जगह होगा, पॉइंट जैसे होता ना जनरली, वहाँ पे मान लो एक मेक शिफ्ट दुकान बना दे, जस्ट टेम्प्रेरी बेसिस पे सैनिटाइज करें, मिलते ट्रक्स वगैरह. तुम्हारा कहना भी सही है, बट मेरा क्या, अगर कोई, अगर गवर्नमेंट भी अगर बूथ देता है, सपोज मेरे लोकेलिटी में, सपोज मेरे घर के पास में कॉलेज है, वो भी बूथ देता है, तो आजकल का जो पब्लिक का जो माइंडसेट है, उनके घर में स्टॉक है ना, फिर भी लेके आएंगे, तो जाके वो और क्राउड और ज्यादा हो जाएगा वहाँ. ओके, क्राउड और ज्यादा होना है वहाँ, तो हाँ उसको तो ऑब्वियसली उसको तो कुछ तरीके से रेगुलेट करना जरूरी है, ऐसे रैंडमली कुछ भी नहीं कर सकते. देर इज़ वन थिंग, जैसे परसों मैं मम्मी के साथ शॉपिंग करने गई थी, सो मैंने देखा कि जितने भी यहाँ पे सुपर मार्केट हैं, नयनतारा हो गया, इजी डे हो गया, वो लोग क्या कर रहे हैं, एक ही स्लॉट में सबको एंटर नहीं करने दे रहे, उन्होंने शटर बंद करके रखा है, एक स्लॉट में मान लो 5 maximum 10 लोगों को घुसने दे रहे हैं वो लोग, और घुसते साथ ही लाइक एवरीबडी इज़ वेयरिंग मास्क एंड एवरीबडी इज़ सैनिटाइजिंग एंड ऑल, तो वो कर रहे हैं, दैट इज़ वन थिंग दे आर डूइंग, सो दिस इज़ समथिंग दैट इज़ आई थिंक इज़ अ गुड आइडिया. सो लेकिन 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 बेवकूफ़ी देखो, ठीक है, सुनो, ये लोग इतना कुछ कर रहे हैं बचाने के लिए लोगों को, एक दूसरे को सेफ रखने के लिए, सिक्योर रखने के लिए, लेकिन हम लोगों की बेवकूफ़ी ये है कि जब अंदर एक साथ लोगों को नहीं जाने दे रहे, रीज़न क्या है कि अंदर भीड़ भड़ा का ना हो, आपको एक दूसरे के पास छिपकना ना पड़े और आप 1 meter 2 meter दूरी रखा है, लोग बाहर शटर के बाहर छिपके हुए हैं, भाई डिस्टेंस बना लो, मतलब कोई मतलब ही नहीं बनता. एंड मेरी सो मैं मम्मी के साथ जब शॉपिंग करने जब गई, मैं खुद ही इस चीज़ की क्या बोलते हैं उसको, लाइक क्या बोलते हैं हम, जो मैं खुद भी गुनहगार हूँ या कि जो भी है, मतलब जैसे हम गए, लाइक मेरे को ATM जाना पड़ा, और फिर मेरी मम्मी ATM के बगल में खड़ी है, यहाँ पे एक रेलिंग है, ठीक है, वहाँ पे ऐसे रेलिंग में टेक लगा के मम्मी खड़ी है, एंड ATM का डोर छुआ हमने, फिर दुकान का हैंडल छुआ, ये सब छू के आए, ठीक है, मास्क है नहीं है, तुम अगर छू के उसके बाद, एक होता ना कि एक इंसान एक घंटे में, थियरी है, एक लाइक फैक्ट है कि एक घंटे में 16 से 20 बार अपना चेहरा छूता है, ठीक है, आपने मास्क लगाया भी है, आपने इधर खुजलाया उधर खुजलाया, आपके जर्म तो यहाँ वहाँ लग गया ना, और उसके बाद हम एक शॉप में आए और एक शॉप में आके हम लोगों ने कुछ खाया भी उसी हाथ से, सो अगर जर्म गया तो गया, घर आके डिटॉल से हाथ धो के कोई फायदा नहीं है ना, क्योंकि रास्ते में ऑलरेडी खा लिया ना, सैनिटाइजर यूज नहीं किया जब कुछ खाया शॉप पे, नहीं किया ना, सैनिटाइजर ही नहीं है, आउट ऑफ स्टॉक है, ये तो गलत बात है, वो तो वही मैं वही बता रही हूँ, इसलिए हम, मेरी भी बेवकूफ़ी है, लाइक मैं दूसरों को बोल के फायदा नहीं है, मेरी खुद की बेवकूफ़ी है नहीं सैनिटाइजर, तो वही पे ये सोच के कि हमें कुछ नहीं होगा,
गुवाहाटी में नहीं है कोरोना. मैं कल एक शॉप पे गया ब्रेड लेने, लाइक उस शॉपकीपर के पास मेरे ख्याल से 100 पैकेट होंगे ब्रेड कम से कम. तो लाइक मैं हार्डली हाफ, जब मैं गया था फर्स्ट टाइम उसके पास, तो 100 पैकेट 100 पैकेट जैसे उसके पास ब्रेड थे. फिर मैं डेटोल का हैंड वॉश खरीदने के लिए निकल गया, मतलब और आसपास एक दो शॉप में, मेरे को कहीं नहीं मिला. एक शॉपकीपर ने मुझे बोला कि लाइक लोग हैंड वॉश से ले जा रहे हैं, उनको चावल खाना है. एक शॉपकीपर ने मुझे कमेंट, तो मैंने बोला ना मानू, आजकल के तो लोग अभी तो थोड़ा सिक्योर तो होंगे, उनको चाहिए तो ले गए चौका पानी. जब मेरे को नहीं मिला हैंड वॉश तो मैं उस शॉपकीपर के पास आया जिसके पास 1 पैकेट ब्रेड बचा हुआ था. वही ना, लोग पागलों की तरह खरीद रहे हैं, लाइक दूसरों के लिए छोड़ दो ना जिनको जरूरी है. इसीलिए यूएस में लोगों ने अभी वो मीम तो देखा होगा ना लास्ट 2-3 हफ्तों में, यूएस वाले ना टॉयलेट पेपर ऐसे जमा कर रहे हैं. टॉयलेट पेपर इज लाइक, अब वहाँ पे टॉयलेट पेपर का जो भाव है ना वो सोने के जैसा हो गया है. लाइक एक टॉयलेट पेपर मतलब इट्स इक्वल टू तुम अमीर हो. सो लोग पागलों की तरह खरीद रहे हैं, अब दूसरों के लिए बचा नहीं है. तो वहाँ के गवर्नमेंट में ये रेगुलेट कर दिया है सुपरमार्केट वगैरह में कि एक इंसान डिपेंडिंग ऑन कुछ, मतलब आई डोंट नो द डिटेल्स, लेकिन एक लिमिटेशन कर दिया कि एक इंसान 5 ही टॉयलेट पेपर रोल खरीद सकता है या 6 या 7 ऐसा, उससे ज़्यादा नहीं. आप 100 टॉयलेट पेपर रोल्स खरीद के नहीं लेके जा सकते हो एक इंसान, मतलब ऐसा रूल करना पड़ेगा. क्योंकि अगर सुपरमार्केट ये कंट्रोल नहीं करेगा, एक बंदा पहले आएगा वो सारा लेके चला जाएगा और बाकी के पीछे 10 बंदे बाकी लोगों को कैसे मिले. वही ना, जैसे बैंक में होता ना कि पैसे आप एक दिन में 20,000 निकाल सकते हो दूसरे एटीएम से, वैसे रूल कर दो कि आप 10 टॉयलेट पेपर खरीद सकते हो. वैसे बाय द वे तुमने वो ऑडियो क्लिप सुना जो मैंने भेजा था कनाडा वाले बंदे का, कि वो जो पंजाबी बंदा नहीं है वो लाइक मेट आई वर्क इन अ ग्रोसरी स्टोर, नहीं क्या सुपरमार्केट. जैसे ये जो ह्यूमन रेस है ना बहुत कुत्ती रेस है. सियाप्पा ही खत्म करो, सबको कोरोना लगा दो और मर जाओ. तो ओनली 2 थिंग्स दे आर बाइंग इज टॉयलेट पेपर एंड कॉन्डम्स. वो मस्त बोला है बंदे ने, लाइक ऑडियो क्लिप या. और लोग कितना प्रोडक्टिव काम भी कर रहे हैं घर बैठे बैठे सोशल मीडिया. अभी हम लोग कर रहे हैं, हम कर रहे हैं. देखो मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ. अब मुझे पता नहीं है कि मैं एडिटिंग कर पाऊँगी कि नहीं कर पाऊँगी. मैं कोशिश करूँगी एडिटिंग करने सीखने का. मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि एडिटिंग बहुत लाइक रॉकेट साइंस है, अगर सीखोगे तो कुछ भी सीख सकता है इंसान. बट मुझे पता है मैं लेज़ी हूँ, ठीक है. मैं पिछले 1 साल से एडिटिंग सीखने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है. जब से हमने अपना पॉडकास्ट शुरू किया है मैंने अपना एडिटिंग करने का सीख, मैं सोच रही हूँ कि कल सीखूँगी. वो कल कभी नहीं आया. लेकिन अगर इस लॉकडाउन में मैंने एडिटिंग सीख लिया तो वेल एंड गुड, अगर अभी भी नहीं सीखा ना तो मैं कभी नहीं सीख पाऊंगी. तब तो कभी हाँ, मतलब एंड व्हेन आई से एडिटिंग, तुम जब उस टाइम बोल रहे थे ना कि वीवा वीडियो में कर लेंगे, वैसा वाला नहीं, प्रॉपर एडिटिंग, लाइक प्रॉपर सॉफ्टवेयर में, प्रॉपर एडोबी सॉफ्टवेयर में डाल के कट कुट करके वैसे. हाँ, वॉइस क्लिप को लेके, वीडियो क्लिप को लेके, एडिटिंग करके, थंबनेल चिपका के, और वो जो साउंड, वो यूट्यूबर्स नहीं डालते साउंड इफेक्ट, टॉय ये वो वैसे वैसे वो सब डाल के एकदम एकदम. सो एनीवे आई थिंक आज के लिए काफ़ी है. हम अपना नॉर्मल बात करते हैं लेकिन रिकॉर्डिंग. So okay guys, so this was my conversation with Vikas, Adi Vikas, or Vikas, whatever you want to call him. And this is Foofy, say hi. Okay, she ran away. So he shared his experience. I hope you liked the video. If you didn't like it, please let us know why you did not like it. And I would also want to know what you guys are doing at home. What is something new that you are learning, or like whatever you are doing, do share your experiences and anything, any feedback that you might have. And also I would request all of you, this is nothing sponsored or anything, or we don't even have that much of subscriber that we can do sponsor videos. So but there are a lot of wage earners jinko khana nahi mil raha because their work is stopped. So there are a lot of organizations
maybe I can find some and link them down below. You can definitely help them donate, or if not anything, you can just help the person right next to you that you know, your help, your driver, anyone who is not able to earn the money and is not able to cope up with the situation. You can help them whatever way you could. Of course, maintaining social distancing and maintaining safety and security. Anywho, that's it. Yeah. If you like the video, like, comment, and please do share your experience.